हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं आपका मित्र डॉक्टर अजीत सिंह केलाखड़ा से। आज मैं आपको एक ऐसी दवा के विषय में बताने जा रहा हूं जो बहुत ही बड़ी कंपनी, बहुत बड़ी फार्मा बनाती है और हमारे लिए आयुर्वेदिक तरीके से है। मैं बात कर रहा हूं खांसी के प्रोडक्ट के लिए। हमारे पास दोस्तों एक ऐसा खांसी का प्रोडक्ट है, कनक हनी के नाम से है। औषधि विराट बनाती है इसे और एसके फार्मा इसकी मदर कंपनी, जो बहुत ही प्रसिद्ध कंपनी है, वो इसको बनाती है हमारी औषधि के लिए। और औषधि ही एसके फार्मा है, एक ही चीज़ है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी शीशी इतने काम की है, किसी को कैसी भी खांसी हो। मान लीजिए किसी को सूखी खांसी होती है, किसी को बलगमी खांसी होती है, या किसी को ये एलर्जी वाली खांसी होती है। तो दोस्तों आपको कहीं भी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। किसी को सांस चढ़ती हो, ये हमारा एक छोटा सा प्रोडक्ट कनक हनी के नाम से जो है औषधि का, तो दोस्तों ये इतना बेहतर है, इतना बेहतर रिजल्ट देता है कि आपको पहली ही खुराक से बहुत बढ़िया रिजल्ट देगा। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या होता है। इसमें दोस्तों एक धतूरा पंचांग, वसमूल, मुलेठी, पीपली, कंटेली, नागकेसर, सौंठ, भृंगी, तासी पत्र, डयफूल, दक्ष, शहद और थोड़ा बहुत पानी इसमें मिलाया जाता है। तो दोस्तों ये इतनी बेहतर दवाई है खांसी के लिए। किसी भी प्रकार की खांसी हो, आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, ये आप एक बार इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। ये किसी भी प्रकार की खांसी को मात्र पहली खुराक से बिल्कुल ख़त्म करने की शक्ति रखती है दोस्तों। धन्यवाद।